आयला प्लीज़ पिक अप द फ़ोन। आयला कोई आपको दिल से याद कर रहा है, प्लीज़ अपना फ़ोन उठाएं। आयला जी कृपया अपना फ़ोन उठाएं, कोई आपको दिल से याद कर रहा है। अस्सलाम वालेकुम जी, मेरा नाम है अतील और मैं लिख रहा हूँ आयला नाम की रिंगटोन। आयला आपको रिंगटोन कैसी लगी मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा। अगर आप भी आयला नाम की रिंगटोन की तरह अपने नाम का कोई भी रिंगटोन बनवाना चाहते हैं या किसी और नाम का रिंगटोन बनवाना चाहते हैं तो मेरे चैनल F9 रिंगटोन को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। इस वीडियो को लाइक और वीडियो को शेयर करना मत भूलिए।